करे फख्र अदालत जिस नाते ओ साईदा इब्ने खताबे ओ जिनु मंग मंग के हक पाक कोलो लिया आप रसूल जनाबे आया उम्र ते मुक गई उम्र कुफर दी आया उम्र ते मुक गई उम्र कुफर दी ते कीती शिरक दी उम्र तबाही जिन्ने उम्र च उम्र नू नहीं मन्या एवें पिट दिया उम्र गवाही अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाला आली मुहम्मद वाला आली मुहम्मद वबारिक वसल्लिम वसल्ली अलैहि हम्दु सना अल्लाह जल्ला जलाल हुआस्ते दरूद व सलाम आकायदो जहाँ पैगंबर आज़म इमाम आज़म पैगंबर आज़म उम्मत मुस्लिमा दे कायद आज़म आमना दे लाल अरब दे दुर यतीम शीमा दे वीर जगह दे पीर सय्यदीना मुहम्मद करीम सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व असहाबिहि वसल्लम वास्ते मेरे प्यारे प्यारे भाइयों मुहतरम साथियों और जितों तक मेरी आवाज़ पहुंच रही है काबले एहतराम माओ मुअज्जिज़ात बहनों अजीज तलबाए किराम व मुअज्जिज़ात तालिबात अल्लाह दी बारगाह दे अंदर दुआ है कि मालिकुल मुल्क अपनी रजा रहमत नाल मेरा नाचीज़ अदना दे तालिब इल्म दा बयान करना दूर दराज तू सफ़र करके आना मेरी हाजरी जनाब दी तशरीफ आवरी वक्त दे नाल माशाल्लाह ये मस्जिद दा अंदर वादा हाल भरिया भरिया नज़र आ रहा है ये कुरान व सुन्नत दी मुहब्बत है कुरान व हदीस दी मुहब्बत ले करके माशाल्लाह साथी बड़े ही वक्त दे नाल मस्जिद दे अंदर आ गए अलगरज मेरी हाजरी जनाब दी तशरीफ आवरी नूं अल्लाह अपनी बारगाह जजीला रफिया अंदर मकबूल व मंजूर फरमाए प्यारे भाइयों मेरे प्यारे भाई फारूक साहब उरां और प्यारे भाई मुश्ताक साहब और ने और दीगर इना दे रुफका ने आज खुतबा जुमातुल मुबारक का उनवान मेरे जुम्मे लगाया कि आज दे खुतबे का उनवान होएगा शान उमर या मुकाम उमर कर लो हाँ जी और शहादत उमर रजी अल्लाह तआला करोड़ों बार रजी अल्लाह तआला लोगों जिस तरह के तारीख इस्लाम के अंदर बढ़िया बढ़िया शहादतें रोनमा हुई बड़े बड़े शहादतें वाले वाकयात मिलते ने और बढ़िया बढ़िया इस तारीख दे अंदर शहादत जो कि अल्लाह और ओदे रसूल दे दीन दी खातर सहाबा किराम रिजवानुल्लाही अलैहि मजमाइन दिया हुईया ने तो अक्सर लोग उन शहादतों नूं बयान करते ने और बयान करने का कुछ तरीकाकार भी उन्हां दा अलग है लेकिन जिस तरह के इमाम हुसैन पाक रजी अल्लाह तआला सारे बोलो तुसी हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला नूं मनदे नहीं हो
منن والے جڑے بیٹھے نے بولو ذرا رضی اللہ بول ذرا رضی اللہ تعالی عنہ حضرت حسین پاک بول رضی اللہ تعالی عنہ اور اسی طرح حضرت علی پاک رضی اللہ تعالی عنہ اور اسی طرح جناب بڑے بڑے صحابہ دیاں شہادتاں ہویاں نے اور لوگ بیان کرنے والے بیان بھی کردے نے لیکن نہیں بیان کیتیاں جاندیاں شہادتاں تے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے جڑے بہت زیادہ قریبی صحابہ جنہاں نے اسلام دی خاطر اپنا من دھن اور اپنی جان تک مال و متاع اپنی دینی دنیاوی دولت ساری دی ساری میرے پاک محمد دے نام تو گھول گھمائی ہیں جی انہاں دا لوگ تذکرہ نہیں کردے آؤ انہاں ساریاں وچوں اج تذکرہ مخصوص اے ادنا دے طالب علم قاری محمد عثمان فیصل آبادی انشاءاللہ الرحمن بیان کرے گا شہادت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کروڑوں بار رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے بھائیو ان حماق دے نال پیار نال محبت نال اور بڑی ہی توجہ دے نال تشریف رکھے آجے اللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا نام آئے گا تے درود دی چھل پا دیا جے اور اسی طرح قرآن پڑھیا جائے گا سبحان اللہ بلند آواز نال صحابی رسول دا نام آئے گا بار بار رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابیات دا نام آئے تے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی اللہ دے ولی دا نام آئے تے رحمت اللہ علیہ بلند آواز نال کہہ دیا چلے جے اور جناب ان باتاں نوں ذہن نشین کر کے بیٹھے جے تاکہ بار بار میرا وقت بس ہن تمہید نہیں اگے ہن تقریر ہی تقریر بیان ہی بیان شروع ہوئے گا اللہ دے فضل نال پیارے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی جناب عظمت اور انہاں دی شان تو لے کر کے جناب اسی طرح جناب انہاں دی جناب شہادت تک ایویں چند باتاں بیان کرنیاں نے اور بار بار مینوں جناب مجمع نوں نہ بیدار کرنا پوے ایویں جناب بالکل جناب توجہ نال اور محبت پیار نال بیٹھو اللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے میرے اور تہاڈے پیارے محبوب پیغمبر حضرت محمد انج نہیں میں اگے چلاں گا ہو سکتا ہے پورے خطبے اندر میں درود ہی پڑھاندا رہاں تہانوں اج پھر درود یاد کرا جاواں گے تے بعد وچ پھر کدی شہادت عمر سن لیا جے اگرچہ شہادت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اتنا جناب مینوں جناب اتنا پیارا عنوان دتا جے تے پھر پیار اتنا کرو ان لوگاں نال اگر پیارے نبی دا نام آوے تے تاں درود دی چھل پاؤ صحابہ دا نام آوے تے پتہ لگے صحابہ نوں منن والے بیٹھے نے اللہ اکبر اللہ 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 توجہ فرمایا جے میرے اور تواڈے پیارے محبوب پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے قرآن نازل ہویا ہے اللہ کریم نے قرآن مجید دے اندر ارشاد فرمایا ہے فرمایا ولا تقولوا لمن يقتل فی سبیل اللہ ایمان تازہ ہو جاوے باتاں بھی ساڈے کول دو ہی نے یا عرشہ والے خدا دی یا مدینے والے محمد مصطفیٰ دی صلی اللہ علیہ وسلم جی میرے پیارے بھائیو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فرمایا تُسی نہ کہو ان جڑے جناب قتل کر دیتے جاندے نے اللہ دے رستے دے اندر یعنی شہید کر دیتے جاندے نے اسلام دی خاطر اللہ تے او دے رسول دے دین دی خاطر جڑے لوگ مسلمان ہو کر کے ایویں جناب اسلام دی خاطر اپنی جاناں دے نظرانے دے دیندے نے اللہ دے رستے اندر جڑے لوگ شہید کر دیتے جاندے نے انہاں نوں اموات موت دی جمع مار دینا فرمایا انہاں نوں مردہ نہ آنکھو
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੌਤ ਸ਼ੁਦਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਨਾ, ਬਲਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਆਖਣਾ ਹੈ ਨਾ, ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਮਾਨਾ ਗਵਾਹ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ, ਹੁਣ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਤਫਸੀਲ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ, ਬਾਤ ਮੁਖਤਸਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਵਕਤ ਜਨਾਬ ਇਹ ਤਫਸੀਲ ਅੰਦਰ ਜਾਵਾਂ ਨਾ। ਅਲਗਰਦ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਅੱਗੇ ਨਾਲ ਹੀ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਬਲ ਅਹਿਆਉ ਵਲਾਕਿਨ ਲਾ ਤਸ਼ਉਰੂ। ਫਰਮਾਇਆ ਬਲਕਿ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ, ਉਹ ਹਯਾਤ ਨੇ ਨਾ। ਔਰ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਇਵੇਂ ਜਨਾਬ ਸ਼ਊਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣਦੇ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਸਹੀ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ, ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੀ ਖਾ ਪੀ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਹੀ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਅਲਗਰਦ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਨਾ ਦੂਸਰੇ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਗੁਮਾਨ ਕਰੋ ਕਿ ਉਹ ਜਨਾਬ ਬਹੁਤ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਨਾ, ਬਲਕਿ ਬਲ ਬਲਕਿ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ ਨਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਜ਼ਕ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਹਿਮਾਨ ਨਵਾਜ਼ੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਅਤੇ ਵੈਲਕਮ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀਦ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ। ਗੁੱਡ ਵੈਲਕਮ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾ। ਅਲਗਰਦ ਮੇਰੇ ਵੀਰ, ਇਸੇ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਚਲੇ ਜਾਈਏ। حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی فرماندے نے نا کہ جناب اس آیت تو معلوم ہویا، اس آیت دی تفصیل اس طرح بیان فرمائی ہے نا کہ شہید جناب اے جڑا شہداء نے نا، شہداء لوگ، شہیداں دا لگرو شہید لوگ، اے اللہ دے ہاں زندہ نے نا، اللہ دے ہاں، اللہ دی جنت دے اندر سر سبز رنگ دے پرندے انہاں دے ਕਾਲਬ ਦੇ ਅੰਦਰ، ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਇਵੇਂ ਕਾਲਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਕੰਦੀਲਾਂ ਮੁਅੱਲਕ ਕੀਤੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਪਕੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ। ਔਰ ਜਨਾਬ ਉੱਡ ਰਹੇ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ، ਜੰਨਤ ਦੀਆਂ ਸੈਰਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਰਿਜ਼ਕ، ਰੱਬ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਰਿਜ਼ਕ ਖਾ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਪੀ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਅਲਗਰਦ ਹੁਣ ਬਾਤ ਅੱਗੇ ਚਲਾਈਏ। ਮੁਸਲਿਮ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਹਦੀਸ ਬਿਆਨ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਦੂਸਰੇ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਕੁਝ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਏ ਨੇ। ਇਹ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਨੇ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਨਾ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਗਵਾਹੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਨਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਨ ਅੱਲਾਹ ਹਸ਼ਤਰਾ ਮਿਨਲ ਮੋਮਨਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਸੌਦਾ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਖਰੀਦੋ ਫਰੋਖਤ ਕਰ ਲਈ ਹੈ। ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ? ਬੀ ਅਨਲਹੁਲ ਜੰਨਾ। ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਇਵਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਸੌਦੇ ਦੇ ਬਦਲੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਮੋਮਨ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੌਦਾ ਕਰ ਲਿਆ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨਾਲ, ਜੰਨਤ ਵਾਲਾ ਸੌਦਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਔਰ ਇਹ ਸੌਦਾ ਮਹਿੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਸੌਦਾ ਬੜਾ ਹੀ ਪਿਆਰਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ। ਅਲਗਰਦ ਮੇਰੇ ਵੀਰ, ਸੁਣਦੇ ਚਲੇ ਜਾਇਆ ਜੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਲ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਰੱਬ ਦੇ ਰਸਤੇ ਅੰਦਰ, ਗੁਰੇਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਹੱਤਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਜਾਨਾਂ ਦੇਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ, ਗੁਰੇਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਯਾਨੀ ਅੱਲਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਨਾਂ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਬਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਜੀ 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 ਜੀ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਤਜ਼ਕਰਾ ਮਕਸੂਦ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਜਨਾਬੇ ਉਮਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ
कौन उमर उमर मेरे बाप मोहम्मद दा सुसर उमर अगर तुहाडी जुबान अंदर ए जंग दी जुबान अंदर जनाब तर्जमा करा ते इस तरह बयान करांगा ना कि जनाब कौन उमर उमर मेरे बाप मोहम्मद दा सौरा उमर रदी अल्लाह ताला हुण ते समझे हो ना कौन उमर उमर खलीफा सानी उमर रदी अल्लाह ताला कौन उमर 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 रदी अल्लाह ताला हजरत हफ्सा दा बाबा उमर रदी अल्लाह ताला कौन उमर वैसे ते मेरे पाक मोहम्मद साहबा सारे दे सारे इमाम वाले सारे दे सारे शान वाले अल्लाह उना ना राजी ते अपने रब ना राजी सुभान अल्लाह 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 ऐ देखना मैं ना दा शान कुछ इस तरह बयान करदा चला जावा मेरे नबी दी खिदमत दे अंदर हजरत अबू बकर आए मेरे नबी अलैहिस्सलाम दा कलमा पढ़िया मेरे पाक मुहम्मद दे मुरीद बन गए हजरत जनाब उस्मान आए मेरे नबी दा कलमा पढ़िया ते मुरीद बन गए हजरत अली आए मेरे नबी दा कलमा पढ़िया ते मुरीद बन गए लोगो हजरत तला जुबैर आए सात शहीद आए प्यारे बिलाल आए मेरे नबी दे 1400 सहाबा आए मेरे नबी को आंदे गए कलमा पढ़ते गए ते मुरीद बनते गए लेकिन सदके ते कुर्बान जावा शान ना जिन्नू रब ता फरमावे इत्थे अल्लाह दियां मर्जियां ने ए मुकाम जिन्नू अल्लाह ता फरमावे सदके ते कुर्बान जावा उमर तेरी अजमत तू तेरी शान तू तेरे प्रोटोकॉल तू तेरे बजट तू तेरे जहो जलाल तू उमर आए आए मेरे पाक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आए आए लोगो मेरे नबी दे मुरीद भी बन करके आए सुन पाक मोहम्मद दे मुराद भी बन के आए अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह फिर क्यों ना कहंदा चला जावा कौन उमर मुराद नबी उमर रदी अल्लाह ताला कौन उमर उमर दमाद अली उमर कह दे रदी अल्लाह ताला लोग इन्हां दियां खलापस दे अंदर दुश्मनियां बयान करदे ने लोगो असी किसे दी सुनी सुनाई बयान नहीं करदे असी किसे दे जनाब एडे कन्ने एडा जनाब कच्चिया कन्ना वाले नहीं आना सुनियां सुनाइयां बयान करदे रहिए असी बात करने आ अरशां वाले खुदा दी मदीने वाले मुस्तफा दी ऐवें ते मैं अल्लाह दे कुरान ने गवाहियां दित्तियां ने ना लोग इन्हां दा आपस दे अंदर इन्हें जनाब हसद बयान कर दे माज़ अल्लाह इन्हां विचों कोई इहो जिहा सहाबी नहीं जेड़ा आपस दे अंदर हसद करे जेड़ा आपस दे अंदर जनाब अल्लाह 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 नफरत करे ना ए ते अल्लाह दे कुरान ने गवाहियां दित्तियां ने फरमाया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नहीं समझे नहीं समझे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुहम्मद अल्लाह के रसूल हैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है और नाल ही अल्लाह करीम ने फरमाया वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फार मुहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और वो लोग जेड़े मेरे नबी ते ईमान ले आए ने वल्लज़ीना आमनू माहू वाह जी वाह कुरान ने कल्ले कल्ले जुमले ते मैनू तुहानू सबक जो सिखलाया है फरमाया वो लोग जो ईमान ले आए ने माहू मेरे पाक मुहम्मद दे साथी मेरे नबी दे संगी ते मेरे नबी दे यार माहू अशिद्दा على الكفار جڑے آپس دے اندر ایویں جناب نرم نے نہ کافراں واسطے سخت نے نہ ایتھے کافراں واسطے اللہ نے انہاں دا مزاج ہی سخت بنایا ہے نہ نان فرمایا روحما بینہم
इन्हां दियां ते आपस दे अंदर मुहब्बतां ही गूढ़ियां ने ना, आपस दे अंदर इन्हां दियां मुहब्बतां गहरियां ने ना। अलगरत मैं उन्हां विचों हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला दी शान इस तरह बयान कर रहा सा ना कि कौन उमर, उमर दमाद अली उमर रज़ी अल्लाह तआला, कौन उमर, उमर जिहदे बारे अंदर कायनात दे इमाम हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। मेरे प्यारे नबी दी मोहरे नबूवत वाली जुबान मोती बखेर रही है किस दे बारे अंदर, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला दे बारे अंदर। आपने फरमाया अल्लाह दे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आप फरमांदे ने उमर अल्लाह ने नबूवत दा दरवाजा बंद कर छोड़िया, ला नबी अबादी उमर मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, अगर आना हुंदा लौकाना लौकाना। फरमाया अल्लाह दे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौकाना नबी उल्लकाना उमर, आपने फरमाया अगर मेरे बाल कोई नबी आना हुंदा अल्लाह इधर नबूवत वाला दरवाज़ा बंद ना कर दे तो उमर तेन अल्लाह का नबी होना चाहिदा सी। थोड़ी जी शान नहीं है, अल्लाहु अकबर अल्लाह शान है उमर रज़ी अल्लाह तआला। अलगरज़ हुन मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बात तू क्यों ना शुरू करिए, मेरे नबी अलैहि सलातु वस्सलाम को हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला आए सहाबा शिकायत कर देने अर्ज कर देने अल्लाह दे रसूल उमर आया है। कौन आया? उमर आया। कौन आया? उमर आया। अल्लाहु अकबर अल्लाह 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 अल्लाह। मेरे नबी फरमाते ने उमर आया तो फिर की होया? हाँ जी, उमर आया तो फिर की होया? सहाबा परेशान हो जाते सन हजरत उमर नु वेख के, क्योंकि जाहो जलाल दे मालक सन और बड़े जनाब जलील उल कदर जुशीले सहाबी मेरे पाक मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे अल्लाह दे नबी अलैहि सलाम नु सहाबा अर्ज करदे ने या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत जी उमर आए ने, आप फरमाया उमर खुद नहीं आया, उमर नु ते अल्लाह कोलों मंग मंग करके मंगवाया गया है। फिर मैं क्यों ना पढ़ा जो मैं शुरू से अंदर पढ़िया है ना, अल्लाह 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 अल्लाह। फरमाया करे फखर अदालत जिस नाते ओ साईं दा इब्ने खताबे, ओ जिन्हों मंग मंग के हक पाक कोलो लिया आप रसूल जनाबे, आया उमर ते मुख गई उमर को फरदी ते कीती शिरक दी उमर तबाही, जिन्हें उमर च उमर नहीं मनिया एवें पिट दिया उमर गवाही। जी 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 मेरे नबी फरमांदे ने उमर नू ते मैं अल्लाह को छोड़े अड अड करके ले। अल्लाह अकबर। मेरे नबी फरमांदे ने साहबियों परेशान नहीं होना, उमर नू मैं अल्लाह को छोड़ियाँ अड अड के लंघवाया। हाँ, मेरे नबी ने दुआ फरमाई सी, आपने फरमाया सी अल्लाह दो उम्र बिचुए उमर ही दे छड़ जेदे नाल इस्लाम नु अजमत मिल जाए, इस्लाम नु तकवीयत मिल जाए, इस्लाम नु जनाब कुवत मिल जाए। अल्लाहु अकबर। इधर दारुल नदवा दे अंदर मीटगा होया हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने बुत्तां दियां कसमां खादियां ते मेरे नबी दे दुश्मन बन करके उधर जनाब निकल आए, इधर आसमाना वाले दे सामने मेरे नबी ने दुआवां फरमाइया। अल्लाहु अकबर। उधर सलामा हो गईयां, इधर दुआवां हो गईयां। हाँ जी, उधर सलामा कीतियां गईयां, इधर आसमान वाले दे सामने दुआवां कीतियां गईयां। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह। अलगरज मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सी ना अल्लाहुम्मा अइज्जल इस्लाम, अल्लाह इस्लाम नु इज्जत अता फरमा। अलगरज इधर जनाब हजरत उमर आए आए मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे नबी की खिदमत अंदर हाजिर हो गए ने, अल्लाह के प्यारे
नबियां ने सलात व सलाम दे मुरीद बन गए ने ना मुराद भी बन गए मुरीद भी बन गए मैं दसिया ना मुराद नबी हजरत उमर रदी अल्लाह तआला रदी अल्लाह तआला अल गरज लोगो हजरत उमर ओ उमर ने जब इस्लाम ले आंदा ते नमाज का टाइम होया मेरे नबी अलैहि सलाम नमाज के वास्ते सहाबा नु आप ऐलान फरमा रहे हैं सहाबियो चलो नमाज का टाइम हो गया नमाज की तैयारी फरमाइए ते सहाबा उथे जनाब करीब जगह ते नमाज की तैयारी फरमा रहे ने इधरू जनाब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अर्ज कर दे अल्लाह दे रसूल बैतुल्ला अंदर नमाज क्यों नहीं पढ़ दे हजरत फरमा दे उमर तेरे बरादरी वाले तेरे रिश्तेदार जो बंदा बहुता करीबियां दे बारे गल करे ना वो गल बहुत ही चुभदी हाँ जी अल्लाह अकबर अल्लाह हजरत फरमांदे ने उमर तेरी बरादरी वाले तेरे रिश्तेदार सानू उत्थे अल एलानिया नमाजा नहीं पढ़न देंदे ने सानू अल्लाह दे घर दियां ज़ियारतां ही बातां नहीं करन देंदे ने इधर हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने तलवार ने आमी चुनंगी कर ली और अर्ज कर दे अल्लाह दे रसूल सोणियो उमर दे इस्लाम ले आए दा फायदा की होएगा जे नमाजा छुप छुप करके पढ़निया ने जे नमाजा अजे भी सोने लुक लुक के पढ़निया फिर उमर दा ईमान ले आए दा की फायदा वाह उमर तेरी असमत नु सलाम मेरे जैसा अदना जैसा तालिब इल्म और मेरी पूरी जमात पूरी कायनात उमर तेरी असमत नु सलाम ते सलूट पेश कर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अलगरज हजरत उमर रदी अल्लाह तआला दुश्मन बन के आए सी ते जदों इस्लाम ले आंदा ते मेरे पाक मुहम्मद दे बॉडी गार्ड बन गए मेरे पाक मुहम्मद दे कान मेहर बन गए तलवार में आन बिचू कटी हुई है अल्लाह अकबर ते अपनी बरादरी वालिया नु ना अपने रिश्तेदारा नु मुखातब करके कह रहे ने अल एलानिया कह रहे ने नाले तलवार नु जनाब फिजा अंदर लहरा रहे ने कहंदे ने मक्के वाले ओ आओ जिन्हें अपनिया बीविया बेवा करवाना है मैदान अंदर उतर आओ मैदान अंदर आ जाओ जिन्हें अपने बच्चे यतीम करवाने ने ना मैदान अंदर उतर आओ जिन्हें अपनिया भेणा नमाणिया करवाणिया ने आओ मैदान अंदर उतर आओ अल्लाह अकबर जिन्हें अपनिया मावां दर दर दिया ठोकर खवाणिया ने मैदान अंदर उतर आओ यानी कि उन्होंने लोगों काफर मुशरकी ने मकानों इवें जनाब अलानिया ऐलान फरमा रहे ने इन्हें आ जाओ अगर सब तो पहले जड़ा मेरे पाक मुहम्मद करीब जाएगा उमर दी लाश तू गुजर करके जाएगा अल्लाहु अकबर वाह उमर तेरी अस्मत नु सलाम अलगरज हजरत उमर ना रज़ियल्लाहु तआला रज़ियल्लाहु तआला अलगरज हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला बात थोड़ी जी अगे लेके चलिए वक्त बड़ा मखसूस रह गया हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला रज़ियल्लाहु तआला इमे जनाब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला दी इमे दौरे खिलाफत दे अंदर दो साल ते कुछ महीने वजीरो मुशीर बन के जिंदगी गुजारी हजरत अबू बकर दी जिंदगी दे अंदर खिलाफत दे अंदर हाँ जी अल्लाह अकबर अल्लाह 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 खलीफा है अबर कौन ने हजरत अबू बकर हाँ जी लोग आंदे ने अली दा पहला नंबर मैं ना सुनिया अपनी गलती दा इलाज आप ही कर ले अल्लाह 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 ये गलत फहमी है तेरी पहला नंबर अगर बनता है तो प्यारे अबू बकर सिद्दीक का बनता हाँ हाँ दूसरा नंबर मेरे फारूक आजम का बनता ए भी बातों नू याद करो ज़ेहन नशीन करो तीसरा नंबर प्यारे उस्मान ज़ुन्नूरैन का बनता है चौथा नंबर मेरे अली का बनता है माज़ अल्लाह कोई गलत फहमी के अंदर ना रवे कि जी हजरत अली नू नहीं मनते ना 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 लोगो समझ लो ये जंग दे आबासिया अठारह हजारी दे आबासिया बात मेरी खौर ना सुनी ना अल्लाह अकबर अल्लाह ना लोग कौन अली अली मेरा ईमान अली कौन अली अली मेरे दिल दा चैन अली कौन अली अली मेरा अकीदा अली कौन अली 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 मेरी अखा दी ठंड अली मेरी अखा दा चैन अली दमादे नबी रज़ी अल्लाह तआला अली सय्यदा फातिमा दे घर वाले अली कौन अली अली दमादे नबी अली अली हजरत ज़हरा दे जनाब इन्हें सरताज अली हसन हुसैन दे बाबा अली अल्लाह अकबर अल्लाह ये लोग गलत इस तरह के तराज़ात करते हैं
मौला हुसैन नहीं मानते, मौला अली नहीं मानते, प्यारे बीवी फातिमा नहीं मानते। मैं ना लोगो बात मुकदी दुकाइए, जेड़ा इन जमती लोग इनकारी हो पक्का बेईमान ते लानती है। मुसलमान ही नहीं मनते, जाओ सौ हथ रस्सा ते सिरे ते गण, जेड़ा इन जंती लोगां दा जनाब इनकारी है। असी आने लोगो जिमें अली जंती है उमें सिद्दीक जंती है, जिमें अली ईमान वाला इमें सिद्दीक ईमान वाला, जिमें अली जनाब जंती है अली ईमान वाला है ना, इस तरह फारूके आजम ईमान वाले ने ना, शान वाले ने ना, जंती ने ना। अलगरज जिमें अली ईमान वाला मेरे नबी दा दौरा दमा दुश्मन भी शान वाला है। जिंदगी बसर फरमाई। इधरू लोग जनाब आ रहे ने, धड़ा धड़ मुसलमान हो रहे ने। अलगरज हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला एक मरतबा बिस्तर मरग ते लेट गए। हाँ जी, मौत ते बरहक है ना, इन्हें नबिया नहीं छोड़िया, बलिया सहाबा जनाब ताब तबा ताबाई और जनाब इस तरह इमाए कराम इतने अल्लाह का अटल फैसला है। हजरत अबू बकर बिस्तर मरग ते लेटे हुए, इधरों लोग आए आकर के अर्ज कर देने, अबू बकर जी अपने बाद साढ़े ते खलीफा नामजद उमर ना करके जाया जे, उमर बड़ी जनाब इवें जनाब इवें बड़ी जोशीली तबीयत दे मालक ने ना, सख्त मिजाज उमर ने ना। हजरत अबू बकर उन्हें लोगों को समझाया करते सन, फरमाते सन लोगो जदो अल्लाह उमर ते खिलाफत दा बोत पा देगा, अल्लाह उमर दिया सख्तियां नू नरमी अंदर तब्दील फरमा देगा। फिर होया भी इसे तरह, होया भी इसे तरह। एक मरतबा हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला इन्हें खिलाफत दा वक़्त है ना, इधर जनाब एक जगह तो जनाब खुलिया कचहरियां लाइया, एक दूसरे शहर के अंदर गए ने ना, वापसी ते आ रहे ने, एक खोड़ा नजर आया, खोड़ा है कच्चा कोठड़ा वो नजर आया है ना। हजरत उमर उठे आराम करन वास्ते उस कोठड़े के अंदर दाखिल हो गए ने ना, इधर एक बुढ़ी जी माई अखा तू नबी नी माई नजर आई, अखा तू नबी नी माई नजर आई। अलगरज हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाने ने, इन्हें अम्मा अगर तेन पता होवे अमीरुल मोमिनीन दा ते दसो, अमीरुल मोमिनीन दी को खबर होवे ते दसो। अल्लाह अकबर, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने जदों इतना सवाल किया, ए माई कहंदी है बहुता ते मैं नहीं जानती, उमर खुलियां कचहरियां लगा करके वापसी ते सफर ते जा रहे ने किधरे। वाह, उन्हां लोगों की रिसर्च और उन्हां लोगों की जनाब सिपरत अपने कायदे नाल अपने लीडर नाल। अलगरज हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमांदे ने, मगर नारी माई सवाल कर दी है, कहंदी है अल्लाह गारत करे उमर नू भुखा के अंदर तड़पड़ियाँ, एक दाना भी गले गले दा मेरे तक नहीं खिलाया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमांदे ने, हंदने अम्मा तू अमीरुल मोमिनीन तक इतला पहुँचाई अपनी भुख दी, कहंदिया ने जिन्हों मेरी भुख दी खबर अमीरुल मोमिनीन नू, जिस अमीरुल मोमिनीन नू मेरी बूढ़ी माँ दी भुख दी खबर नहीं, उसनू चाहिदा कि खिलाफत तो दस्त बरदार हो जाना चाहिए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाने ने, अंदने अम्मा मुलजम नहीं ओ मुजरम तेरा मैं ही उमरा। अल्लाह ने नरमियां लियांदियां ने कि नहीं, सख्तियां दूर कर दितियां ने। नाड़ी वेखो लोगो प्यारियो, 18,000 दिया बासिया अज कल दी हुकूमत नहीं के भुखियां मारी देना। हाँ जी, उन्होंने पता है कि साड़ी रियाया विचों, हजरत उमर नूं पता है मेरी रियाया विचों एक इंसान भी अगर चे जनाब मेरी दौरा हुकूमत के अंदर भुख नाल तड़प के मर गया कर अल्लाह की अदालत के अंदर, मेरे को पुछ होएगी और उमर नूं जवाब नहीं आएगा।
इन्हां ज़ालिमां ने ते आवाम नूं मारने दा ठेका लिया है ना, चाहे भुख नाल मारन, चाहे महंगाई नाल मारन, चाहे किसी होर जनाब मसले दे अंदर। अल गरद और ये वक्त अन करीब जे जब अल्लाह दा कोड़ा इन्हां ते भी बरसने वाला है और ये रब दी गिरफ्त दे अंदर इंशाअल्लाह अन करीब आने वाले ने। ये जनाब वक्त दूर नहीं है। अल गरद हजरत उमर रजी अल्लाह तआला फरमांदे ने दूर ही ना निकल जाए। उमर रदी अल्लाह खुताना रदी अल्लाह खुताना इन्हें जनाब बड़ी प्यारी जनाब इन्होंने खिलाफत फरमाई है। एक दिन रस्ते दे अंदर इन्हें गलियां दे अंदर गश्त फरमा रहे ने, रात दी रातों ढली हुई है ना। हजरत उमर रदी अल्लाह खुताना जदो जनाब लोग इन्हें जिहाद ते चले जाते ने ना, मुजाहिदीन जिहाद ते चले जाते ने, हजरत उमर रदी अल्लाह खुताना गलियां दे अंदर बुलान सदावा देंदे ने, इन्हें लोगो जिन्हें काम करवाना होवे तुहाडा नौकर उमर तुहाडे दरवाजे ते आ गया। अपने काम करवा लो, तुहाडे घरां दे लोग मुजाहिदीन अल्लाह दे रस्ते अंदर जिहाद वास्ते गए ने, तुसी मेरे कोलों जनाब काम काज करवा लो, जिन्हें खत लिखवाना ते उमर तुहाडा मुंशी तुहाडे बूहे ते आ गया। वाह उमर तेरी खिलाफत तो कुर्बान जाइए। अल गरज इसे तरह हजरत उमर गलियां अंदर गश्त फरमा रहे ने, एक माँ अपनी बेटी नू आवाज़ देंदी है, रात अधी रात ढली हुई है, सुबह सवेर होने वाली है। एक माँ बेटी इवें जनाब आपस दे अंदर मुकालमा कर रही ने, माँ अपनी बेटी नू कह रही है, बेटी दूध अंदर पानी मिला दे, दूध फरोख्त करना है। साढ़े मामले दे अंदर साढ़े मुआसरे अंदर तो चलती दो नंबर है ना, दुध ही नहीं हर शह दे अंदर ही मोहतरम दो नंबरी, हर शह अंदर ही मिलावट। हाँ जी जड़ी मर्जी चीज़ लैके वेख लो, अल्लाह की पनाह अल्लाह की पनाह। मुसलमानो समझ जाओ अजे भी वेला जे ये तुहाड़ियां करतूतां साड़ियां मेरियां तुहाड़ियां जो साढ़े सामने आ रही ने, और अल्लाह दे आए रोज़ कोई ना कोई अजाब आए हुए ने। अल्लाह अकबर असी झूठ फसाद अपने कारोबार के अंदर दो नंबरी, अगर कहने कोई रोके तो कहते मौलाना बचता ही कख नहीं जे झूठ ना बोली। हाँ जी कारोबार है ही झूठ का ना, यदा मतलब तेरे अंदर ईमान ही नहीं है, इस वास्ते करके तू झूठ से तेरा कहीदा। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल गरद हजरत उमर रदी अल्लाह तआला सुन रहे ने बाहर दे अंदर बाजार अंदर सुन रहे ने ना, इधर बेटी कहती अम्मी हजरत उमर ने मना फरमाया कोई दुध अंदर पानी मिला करके फरोख्त नहीं करेगा, कोई दुध अंदर पानी मिला के फरोख्त नहीं करेगा ना। माँ कहती है बेटी भला इस वक्त उमर कोई देख रहा है, बेटी आंदी अम्मी उमर बेशक नहीं देख रहा, उमर दा खुदा ते देख रहा है। मैं ना लोगो दुनिया वाले हो मेरा तुहाडा खुदा भी मैनू तुहानू देख रहा है, अल्लाह चंगी तरह जानता है, सच्चे खपे अल्लाह ने बॉडी गार्ड बिठाए हुए ने, मेरी कली कली हरकत तो सकनात लिख रहे ने ना। अल गरज मैं दस रहा ना, हजरत उमर ने दरवाजे ते निशान ला दिता, सुबह ही ते दरवाजे ते आ गए, इन्हें दरवाजा खटखटाया, वो बंदा घर वाला बाहर निकलिया, कहंदा है हाँ जी जी कौन? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला फरमांदे ने, कहंदे ने मियां वो कौन सी जेड़ी कहंदी सी कि दुध अंदर पानी मिला दियो दुध सेल करना है फरोख्त करना है, कहंदा वो मेरी बीवी सी। कहंदा कौन? हजरत उमर फरमांदे ने कौन सी जेड़ी कहंदी सी कि हजरत उमर ने मना फरमाया, कहंदे ने वो मेरी बेटी सी। कहंदे ने फिर वो कौन सी जेड़ी कहती सी कि जनाब उमर कोई देख रहा है, कहंदे ने वो बीवी सी मेरी। और कहंदे ने कि फिर तेरी बेटी ने यह जवाब दिता है कि जनाब इस वक्त उमर नहीं देख रहा, उमर दा रब ते देख रहा है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। वो कहंदा मेरी बेटी है। हजरत उमर फरमांदे ने फिर मियां मैं तेरे दरवाजे ते सवाली बन के आया, मेरे सवाल नु कबूल फरमा ले, इन्हें हुक्म इरशाद फरमा, इन्हें उस बेटी का रिश्ता मेरे बेटे आसम वास्ते लैन आया, हमने बेटे आसम वास्ते लैन आया। ये बंदा कहंदा हजरत कित्थे तुसी अमीरुल मोमिनीन और कित्थे साडे जैसे गुनहगार गरीब गुरबा। हजरत उमर फरमांदे ने उमियां इत्थे गरीबी अमीरी दी बात नहीं है, इत्थे तकवे और ईमान दी बात है।
अलगरज और रिश्ता होया। फिर अल्लाह ने उन्हां विचों जनाब एक लैला बेटी अता फरमाई है उस औरत दे विचों। फिर अल्लाह ने उस लैला बच्ची विचों उमर बिन अब्दुल अजीज अता फरमाए ने। इन्हां दी खिलाफत पूरी दुनिया ते धाक बैठी हुई है। अलगरज हजरत उमर रजी अल्लाह तआला रजी अल्लाह यार शहादत जाइए ते वक्त बहुत ज्यादा दरकार है। मैं इत्थे अपनी बात मुकम्मल करना। रब दा कुरान है एवें ते नहीं ना अल्लाह करीम ने फरमाया रजी अल्लाह अन्हुम व रजू अन उलाइका हिज़्बुल्लाह। फरमाया अल्लाह इन्हां नाल राजी अपने रब नाल राजी। उलाइका हिज़्बुल्लाह ए ते अल्लाह दी जमात है। अल्लाह इन्ना हिज़्बुल्लाह हुमुल मुफ्लिहून और कामयाब तरीन रब दी जमात है। अल्लाह को दुआ जो सुने सुनाया मंदी।